माय नेम इज़ नलिनी एंड वेलकम टू माय किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं एगलेस चॉकलेट केक और वो भी मैदा कम यूज़ करके। तो आइए देखते हैं ये कैसे बनता है। 1 कप मैदा, आधा कप आटा एंड 3/4 कप पाउडर शुगर है ये, और 1 छोटा चम्मच कॉफी पाउडर, 2 छोटे चम्मच कोको पाउडर, कुछ चॉकलेट्स। इसके लिए चाहिए हमें 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा, आधा चम्मच चाहिए हमें बेकिंग पाउडर, अ पिंच ऑफ सॉल्ट, आधा चम्मच लेमन जूस, 4 टीस्पून ऑयल। और मैंने यहाँ पे चॉकलेट एसेंस यूज किया है, आप वनीला एसेंस भी ले सकते हैं। दूध चाहिए होगा 1 कप। घोल लेंगे, उसमें छन्नी डालेंगे, उसमें ऐड करेंगे मैदा, चीनी, ऐड करेंगे आटा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा एंड कोको पाउडर। अब इसमें ऐड करेंगे कॉफी पाउडर 2 और इन सारी चीजों को 2 से 3 बार छान लेंगे। और ये देखिए, ये तीसरी बार भी हो गया। हमने यहाँ ऑलिव ऑयल यूज किया है, आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल भी यूज कर सकते हैं। और इसमें ऐड करें लेमन जूस, अ पिंच ऑफ सॉल्ट, और इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करें। इसमें हम ऐड करेंगे दूध और इन सारी चीजों को मिक्स करेंगे और हम इसको अच्छे से चला लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स नहीं रहे। इसमें ऐड करेंगे हम चॉकलेट एसेंस, फ्यू ड्रॉप्स, और अच्छे से हम इसको मिक्स देंगे। हमको इसको बहुत ज्यादा चलाना नहीं है, बस अच्छे से एक बार मिक्स कर देना है ताकि इसमें कोई भी लम्स नहीं रहे। हमको इस तरह की कुछ कंसिस्टेंसी चाहिए होगी इसकी। अगर आपके पास केक टिन नहीं है तो आप कोई इस प्रकार का टिफिन भी ले सकते हैं, उसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर दिया है। और इसमें ऐड करेंगे अपना मिक्सचर। अब इसमें हम थोड़ा टैप करेंगे, इसके ऊपर रखेंगे हम कुछ चॉकलेट्स जो कि बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। इसके ऊपर अगेन थोड़ा सा हम ये मिक्सचर डाल देंगे और कुछ आप ऐसे यूं थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं। ये हमारा प्री हीटेड माइक्रोवेव है, 4 मिनट के लिए इसको हम माइक्रोवेव करेंगे और अगर जरूरत पड़ेगा तो हम उसको और इंक्रीज करेंगे। पहले एक टूथपिक डाल के देख लेंगे कि ये पका है कि नहीं। ये देखिए अच्छे से फूल गया। अब इसमें हम ये टूथपिक डालेंगे और ये देखिए एकदम क्लियर आ गया। इसका मतलब कि हम और टाइम इंक्रीज नहीं करेंगे। और इसको ठंडा होने के बाद डीमोल्ड करेंगे। ओह गॉड, वाओ! देखिए, कौन कहता है कि बिना केक टिन के और बिना अंडे के केक नहीं बन सकता। देखिए हमारा रेडी है। अब इसको हम एक बार और फ्लिप करेंगे, इसको अगेन फ्लिप करेंगे। अब इसके हम करेंगे सजावट। सजावट कैसे करेंगे? इसके ऊपर थोड़ा सा करेंगे ऐसे चीनी से डस्ट। ओह वाह! लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ हमारा प्रेजेंटेशन। नाउ अब हम करेंगे बच्चों के लिए कुछ और चॉकलेट सिरप से करेंगे इसको गार्निश। ओके, लाइक दिस, एंड आवर केक इज रेडी। अब मैं इसको आपको काट के दिखाती हूँ। वाह, ये देखिए, नाइसली डन। और चूंकि मैंने देखिए यहाँ पे चॉकलेट डाला हुआ है तो ये चोको लावा जैसा भी बनेगा। और जब आप प्रेजेंट करेंगे तो बच्चे, लुक एट दिस, लुक एट दिस, वाव, स्टनिंग, सी। और आपको दिखाऊं कि कितना स्पंजी बना है। गेहूं के आटे को भी मैंने इसमें यूज किया है और बहुत ही सिंपल तरीके से एक नया फ्लेवर। आप इसमें चॉकलेट एसेंस डालिए, वनीला एसेंस की जगह ड्राई फ्रूट्स भी डालिए ताकि उससे और हेल्दी बनेगा। और जैसा आपका मर्जी हो वैसे प्रेजेंट कीजिए एंड इट्स रेडी।
आपने देखा कि ये एगलेस चॉकलेट केक कितना इजीली बनता है इन माइक्रोवेव। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। मैं नलिनी इजाज़त चाहती हूँ। नमस्कार।